ये देखो बच्चों, यहाँ पे कितने सारे खिलौने हैं बच्चों। ये देखो कितने सारे टॉयज है बच्चों। ये देखो हल्कमैन तो बहुत ही गंदा हो चुका है। ओ नो बच्चों, ये देखो एक और हल्कमैन यहाँ पे गंदा हो चुका है। ये तो ट्रैक्टर है बच्चों। ये देखो टिपर के बगल में कौन है बच्चों? ये तो थानोस है बच्चों। यहाँ पे देखो कितने सारे टॉयज है बच्चों। चलो बच्चों, इन सारे टॉयज को एक एक करके इस पानी में डुबा के धोना पड़ेगा। ये देखो कितना क्लीन पानी है। उसके बाद इस रैम से नीचे करके इसको पार्किंग में लगाना पड़ेगा। चलो बच्चों, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले इस टिपर को धोते हैं। ये देखो बच्चों, ये टिपर कितना गंदा हो चुका है। चलो इसको पानी में डुबाना पड़ेगा। ये लो बच्चों, हमने इसको डुबा दिया है। ये देखो बच्चों, ये देखो ट्रैक्टर और ट्रैक्टर के ऊपर तो ये हल्कमैन है, इसको बिठा देते हैं यहाँ पे बच्चों। ये देखो, ये तो बिल्कुल कीचड़ में फंसा हुआ है। चलो बच्चों, इसको भी क्लीन करते हैं। चलो इसको पानी में डुबाना पड़ेगा। ये लो बच्चों, हमने इसको डुबा दिया है। ये देखो बच्चों, ये देखो बच्चों, ये तो ट्रैक्टर है बच्चों। ये तो HMT मिनी ट्रैक्टर है। चलो इसको भी धोना पड़ेगा। ये लो, हमने इसको भी डुबा दिया बच्चों। ये देखो हल्कमैन। चलो हल्को को भी, ये देखो किसी ने बांध के रखा है हल्कमैन को। चलो इसको भी पानी में डुबाते हैं। ये लो बच्चों, ये देखो बच्चों, HMT मिनी ट्रैक्टर। वाह, चलो इसको भी डुबाना पड़ेगा। ये लो बच्चों, हमने इसको डुबा दिया है। ये देखो बच्चों टिपर। ओ नो, ये देखो बच्चों, ये तो पुष्पा का लोरी ट्रक है बच्चों। ये देखो कितना गंदा हो चुका है। चलो बच्चों, इसको भी तो धोना पड़ेगा। चलो इसको पानी में डुबाते हैं। ये लो बच्चों, हमने इसको पानी में डुबा दिया है। ये देखो बच्चों, HMT मिनी ट्रैक्टर। ये तो रेड कलर का ट्रैक्टर है बच्चों। ये देखो, चलो इसको भी धोना पड़ेगा। ये लो बच्चों, इसको पानी में मैंने डाल दिया है बच्चों। ये देखो बच्चों, टाटा डंपर। ओ नो, ये तो देखो बच्चों, चल भी नहीं पा रहा है वो सीट बच्चों। ये तो बहुत ही कीचड़ में फंसा हुआ। चलो बच्चों, इसको धोना पड़ेगा। चलो बच्चों, दूसरे खिलौने के बारे। ये देखो JCB। ये तो JCB कीचड़ में चल भी नहीं पा रहा है बच्चों। ओह नो, ये तो बिल्कुल फंस चुका है बच्चों। चलो बच्चों, इसको क्लीनिंग करना पड़ेगा। चलो इसको पानी में डुबा दिया मैंने बच्चों। ये देखो बच्चों ट्रैक्टर। ओह नो, ये देखो इसके तो ट्रॉली ही नहीं है बच्चों। चलो बच्चों, इस ट्रैक्टर को भी धोना ही पड़ेगा बच्चों। लेट्स गो, चलो इसको धोते हैं। ये लो बच्चों, ने इसको पानी में डुबा दिया है बच्चों। ये देखो बच्चों, ये तो टाटा टिपर है बच्चों। ये देखो कितना गंदा है वो सीट बच्चों। चलो इसको तो धोना ही पड़ेगा। चलो इसको पानी में डुबाना पड़ेगा। चलो इसको डुबाते हैं। ये लो बच्चों, हमने डुबा दिया है बच्चों। ये देखो थानोस, ये तो कीचड़ में फंसा हुआ है बच्चों। वाह, ये देखो बच्चों। चलो बच्चों, इस थानोस को पानी में डुबा के तो धोना ही पड़ेगा बच्चों। चलो इसको डुबाते हैं। ये लो बच्चों, हमने पानी में डुबा दिया है। ये देखो बच्चों, मिनी ऑटो क्रेन। ओ नो, चलो इसको भी पानी में डुबाते हैं। ये लो बच्चों, हमने इसको डुबा दिया है। ये देखो बच्चों, ये तो पुलिस कार है बच्चों। ये देखो बच्चों, ये तो बिल्कुल कीचड़ में फंसा हुआ है। लेट्स गो बच्चों, चलो इसको भी क्लीन करते हैं। ये देखो बच्चों, हमने इसको पानी में डुबा दिया है। चलो बच्चों, ये देखो JCB। ओ नो, ये देखो बच्चों JCB। चलो बच्चों, JCB को भी पानी में डुबाना पड़ेगा। ये लो बच्चों, हमने JCB को डुबा दिया है। चलो बच्चों, दूसरे खिलौनों की बारी है बच्चों। चलो दूसरे खिलौनों को धोते हैं। ये देखो थानोस। चलो थानोस को भी धोना पड़ेगा। ये लो बच्चों, हमने इसको पानी में डुबा दिया है। ये देखो बच्चों, ये तो एक टेम्पू है बच्चों। ये देखो कितना गंदा हो चुका है। चलो इसको भी पानी में डुबाते हैं। ये लो बच्चों, हमने इसको डुबा दिया है। एक और गाड़ी बचा हुआ है बच्चों। ये देखो बिल टीम का ऑटो क्रेन। चलो इसको भी पानी में डुबाते हैं। ये लो बच्चों, ये देखो बच्चों, हमने सारे के सारे खिलौनों को इस पानी में तो डुबा दिया है बच्चों। चलो बच्चों, एक एक करके निकालना पड़ेगा। सबसे पहले कौन सी गाड़ी? ये देखो पुलिस कार। चलो इसको निकालना पड़ेगा। चलो ये देखो कितना न्यू हो गया बच्चों। चलो इसको नीचे करते हैं। ये देखो बच्चों, हमने यहाँ पे कितने अच्छे तरीके से इसको पार्किंग में लगा दिया है। लेट्स गो बच्चों, चलो दूसरे खिलौने को। ये देखो थानोस को धो लेते हैं बच्चों। चलो बच्चों, थानोस को यहाँ पे बिठा देते हैं। ये देखो थानोस कितना प्यारा लगने लगा है बच्चों। चलो बच्चों, ये देखो बच्चों, ये है टेम्पू। चलो बच्चों, इस टेम्पू को नीचे करना पड़ेगा। चलो बच्चों, इस टेम्पू को नीचे करना पड़ेगा। चलो बच्चों, नीचे करते हैं। ये देखो बच्चों, हमने टेम्पू को यहाँ पे कितने अच्छे तरीके से पार्किंग में लगा दिया। चलो बच्चों, दूसरे खिलौने की बारी है। ये देखो बच्चों, कौन सा खिलौना है? ये देखो बच्चों, ये तो पुष्पा का लोरी ट्रक निकला। ये देखो कितना प्यारा लगने लगा है बच्चों। चलो बच्चों, इसको नीचे करते हैं। ये देखो बच्चों, यहाँ पे कितने अच्छे तरीके से पार्किंग में लगा दिया। चलो बच्चों, दूसरे खिलौने को बारी है। दूसरे खिलौनों को निकालना पड़ेगा। लेट्स गो बच्चों, ये देखो, वाह, ये देखो बच्चों, JCB निकल चुका है। ये देखो JCB कितना प्यारा लगने लगा है बच्चों। चलो बच्चों, इस JCB को नीचे करके पार्किंग में लगाते हैं।
टिड़नी नी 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 टिड़नी नी। ये देखो बच्चों, हमने यहाँ पे इसको पार्किंग में लगा दिया बच्चों। ये देखो जैसे भी कितना प्यारा लगने लगा है बच्चों। चलो वीडियो को लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब। चलो बच्चों दूसरे खिलौने के बारी है। चलो दूसरे खिलौने को निकालते हैं। ये देखो बच्चों डंपर। ओ नो, ये देखो बच्चों डंपर कितना प्यारा लगने लगा बच्चों। चलो इस डंपर को नीचे करते हैं। टिड़नी नी टिड़नी नी टिड़नी नी टिड़नी नी टिड़नी नी टिड़नी नी। ये देखो बच्चों, हमने डंपर को यहाँ पे पार्किंग में लगा दिया है। ये देखो कितना प्यारा लगने लगा है बच्चों। लेट्स गो। चलो दूसरे खिलौनों की बारी है बच्चों। दूसरे खिलौनों को धोना ही पड़ेगा बच्चों। चलो बच्चों निकल जा सिम सिम सिम। ये देखो बच्चों, ये तो बिल्टिंग का ऑटो क्रेन निकला बच्चों। चलो इसको नीचे करते हैं बच्चों। टिड़नी नी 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 टिड़नी नी। ये देखो बच्चों, हमने यहाँ पे कितनी अच्छी तरीके से इसको पार्किंग में लगा दिया है। चलो बच्चों दूसरे खिलौने की बारी है। ये देखो बच्चों हल्कमैन। वाह, ये देखो बच्चों हल्को। चलो हल्को को थानोस के बगल में बिठा दे बच्चों। ये देखो बच्चों, हमने यहाँ पे इसको बिठा दिया है। चलो बच्चों दूसरे खिलौनों की बारी है बच्चों। चलो बच्चों सबसे पहले इसको निकालना पड़ेगा। ये देखो बच्चों, ये तो टिपर निकल चुका है। ये देखो टिपर कितना क्लीन हो गया और कितना प्यारा लगने लगा है। चलो इसको नीचे करते हैं। टिड़नी नी टिड़नी नी टिड़नी नी टिड़नी नी टिड़नी नी टिड़नी नी टिड़नी नी। ये देखो बच्चों, हमने यहाँ पे कितने अच्छी तरीकों से पार्किंग में लगा दिया है बच्चों। चलो बच्चों दूसरे खिलौने के बारे में बच्चों। ये देखो बच्चों एचएमटी मिनी ट्रैक्टर। वाह, ये देखो कितना क्लीन हो गया और कितना प्यारा लगने लगा है बच्चों। चलो इसको नीचे करते हैं। टिड़नी नी टिड़नी नी टिड़नी नी टिड़नी नी टिड़नी नी टिड़नी नी। ये देखो बच्चों, हमने यहाँ पे कितने अच्छे तरीकों से इसको पार्किंग में लगा दिया बच्चों। लेट्स गो। चलो दूसरे खिलौने की बारी है। दूसरे खिलौनों को निकालना पड़ेगा। चलो निकालते हैं बच्चों। निकल जा सिम सिम सिम। ये देखो बच्चों एक और ट्रैक्टर। चलो इसको क्लीन करते हैं। वाह, ये देखो बच्चों, हमने यहाँ पे कितने अच्छे तरीकों से इसको धो दिया है। ये देखो कितना प्यारा लगने लगा है। लेट्स गो बच्चों। चलो इसको नीचे करके पार्किंग में लगाना पड़ेगा। चलो लगाते हैं। टिड़नी नी टिड़नी नी टिड़नी नी टिड़नी नी टिड़नी नी टिड़नी नी। ये देखो बच्चों, यहाँ पे रेड कलर का ट्रैक्टर मैंने पार्किंग में लगा दिया है। ये कितना प्यारा लगने लगा है बच्चों। चलो बच्चों दूसरे खिलौनों के बारे है। देखना पड़ेगा और कौन कौन से इसमें खिलौने हैं बच्चों। चलो बच्चों निकल जा सिम सिम सिम। ये देखो किसान चाचा का ट्रैक्टर। ये तो बिल्कुल प्यारा लगने लगा है किसान चाचा का ट्रैक्टर। के लिए वीडियो को लाइक कर दो और चैनल को सब्सक्राइब। चलो बच्चों इसको नीचे करते हैं। टिड़नी नी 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 टिड़नी नी। ये देखो बच्चों, हमने ट्रैक्टर को यहाँ पे पार्किंग में लगा दिया है। ये तो बिल्कुल प्यारा लगने लगा है बच्चों। चलो बच्चों दूसरे खिलौनों की बारी है। चलो बच्चों लेट्स को। दूसरे खिलौनों को निकालना पड़ेगा। ये देखो बच्चों टिपर। वाह, ये देखो टिपर कितना प्यारा लगने लगा है बच्चों। ये देखो ये तो बिल्कुल न्यू लगने लगा है। चलो बच्चों इसको नीचे करते हैं। टिड़नी नी टिड़नी नी टिड़नी नी टिड़नी नी टिड़नी नी टिड़नी नी टिड़नी नी। ये देखो बच्चों, हमने यहाँ पे टिपर को कितनी अच्छी तरीकों से लगा दिया है और ये कितना प्यारा लगने लगा है बच्चों। चलो बच्चों दूसरे खिलौनों की बारी है। ये देखो एक और हल्कमैन। चलो इसको भी धो लेते हैं बच्चों। ये देखो हल्को को किसी को बांध के रखा है। चलो इसको यहाँ पे बिठा देते हैं। ये देखो बच्चों, हमने यहाँ पे हल्क और थानोस और हल्को के बेटे को भी बिठा दिया है बच्चों। चलो बच्चों दूसरे खिलौने की बारी है बच्चों। ये देखो बच्चों कौन से खिलौने निकल जा रहा है बच्चों। चलो ये देखो जेसीबी। वाह, ये देखो जेसीबी कितना प्यारा लगने लगा है बच्चों। चलो इसको नीचे करते हैं। टिड़नी नी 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 टिड़नी नी। ये देखो बच्चों ने जेसीबी को यहाँ पे रख दिया है। चलो बच्चों वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।